हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों देखिए, मैं मेरे पास एक ये बोया का माइक है और जिससे मैं वीडियो बना रहा था, तो वीडियो का आवाज़ बिल्कुल कम आ रहा था, बहुत कम, ना के बराबर आ रहा था। जब मैं काफ़ी मेहनत तंग आ गया था, इससे परेशान आ गया था कि आवाज़ क्यों इतना कम आ रहा है। तो मैं दोस्तों एक सेटिंग देखा, एक सेटिंग किया हूँ, इससे आवाज़ मेरी बहुत बढ़िया आ रहा है और आप लोगों को चलिए दिखा रहा हूँ कि मैं उसे कैसे अपने मोबाइल में सेटिंग किया हूँ, उसके बाद से वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो बिल्कुल आवाज़ साफ़ आ रहा है और बिल्कुल आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रहा है, पहले बहुत धीमा आ रहा था। तो चलिए आप लोगों को दिखा रहा हूँ। हम लोग मोबाइल के सेटिंग में जाएँगे, अपना मोबाइल के सेटिंग में जाएँगे और उसके बाद से यहाँ जाएँगे हम लोग, अपना जाएँगे, इसमें जाएँगे साउंड में, उसके बाद से जाएंगे इसमें अदर सेटिंग में, उसके बाद इसमें डिफ़ॉल्ट रिकॉर्ड और यहाँ ऐड ऑन कर देंगे। यहाँ ऑटो सेलेक्ट नहीं रखेंगे, ऐड ऑन पे क्लिक कर देंगे, आपका माइक का आवाज़ सही आने लगेगा। तो वीडियो पसंद आया तो एक लाइक तो कर दो यार।